दोस्तों आज तबीयत ठीक नहीं है, गला खराब है, बुखार जुकाम से ब्लॉगिंग अभी तक नहीं बना पाए। नमस्ते, हर हर महादेव, गुड इवनिंग। बर्तन धरा मजे मजे काम करेगा। दोस्तों आप लोग कैसे ब्लॉगिंग को सपोर्ट करते हैं मेरे प्यारे मित्रों। तबीयत ठीक नहीं आपकी जब से सन 2026 लाग है ना, सन 2026 जब से लाग कतो कुछ तकलीफ बनते रहे थे। अपने मन में ही सोची थी दोस्तों कि पता नहीं कौन सा नक्षत्र चला तो है। कई चाकू भी नहीं चला तब दिमाग खराब हो गया। सही में नोक काट नहीं कैसे घर हुआ उखड़ दिया। पैसा के बदली मजबूरिया ऐसे करनी न करिया ना। पैसा के बदला मजबूरिया ऐसे करनी न करिया ना। दोस्तों कभी कभी ब्लॉगिंग करने में इतना खुशी मिलता है, कभी कभी तो बहुत दुख होता है। जब तबीयत ठीक नहीं रहा तो मज़ा नहीं आता वीडियो बनाने। जब तबीयत सही रहा तो वीडियो बनाने में बहुत अच्छा लगा था। ऐसा कौन नहीं चाहता कि सोशल मीडिया पे हम काम करें, वायरल हो, लेकिन किसी के पास वक्त नहीं है तो किसी के पास टाइम नहीं है तो किसी के पास पैसे नहीं है, और ना किसी के पास किसी की किस्मत साथ नहीं देती है। तो हर लोगों के साथ में कुछ न कुछ मजबूरियाँ खड़ी हैं। कहते हैं मंजिल जरूर मिलता है जो मंजिल के तलाश करता है। कहते हैं मंजिल जरूर मिलता है जो लोग मंजिल के तलाश करते हैं, और जो लोग शांत होकर लुप्त हो जाते हैं उनको मंजिल कहाँ से मिलेगा। तो भैया और अपने ब्लॉगिंग में स्वागत है। दोस्तों तबीयत ठीक नहीं, लेकिन यार मेहनत कर पीछे नहीं हटी थी। कितना भी तकलीफ हुए, दुख हुए, विराम हुई, लेकिन ब्लॉगिंग बनाई, शॉर्ट वीडियो बनाई, लॉन्ग वीडियो बनाई। दोस्तों हम अपने काम से जारी रहा, मजे मजे करबे तबू का करी। दोस्तों काम न करब तो के करी। आप लोगन के पता है काम करे वाला क्यों नहीं ना, खुद से करे पड़े जब घरे यहाँ क्यों नहीं ना। दोस्तों मान ला ना पढ़ा लिखा है, लौंडा है लौंडिया है नहीं, लौंडिया रहा धान करा थी लौंडे का मन करिए भैया। तकलीफ है चलते दवाई पी ली दोस्तों। दवाई पिए जल्दी जल्दी। खांसी बच्ची बहुत खांसी खा के मैं खांसी बहुत आती है तो दवाई पिए की हिम्मत नहीं पड़ा, पता नहीं कैसे लागे। अरे वाह, अरे दोस्तों